एक जर्नी होती है माँ बाप की और उसके बाद में बेटी की शादी हो जाना रिसेप्शन है, क्या कहना चाहेंगे और हाउ इमोशनल यू आर? Well, I would say it's a emotional moment for all of us, and of course, my son Ankur and Ritu. Now it's like the journey starts now, but I wish them luck and I wish them happiness, and I'm very lucky that I've got a girl like Ritu, and Ankur and Ritu. I guess they are very compatible together. And that's all I really wish them a very, very happy married life. My son is basically an engineer, but he has got a lot of passion for acting. He has worked for a lot of multinational companies, but from the last 5 years, he's into acting. And he's very, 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 very passionate about it. And he wants to give his entire life for acting. And whether his wife, he makes money or not. And his wife, Ritu, is also in this acting from the last about maybe more than 10 years. But she has also got a lot of passion for acting. She has come in a lot of serials, lot of movies also, and they're both very compatible for each other because both of them are actors, and they are living for this only. And I wish them all the very best, good success, and I think they will do very well in their this thing in life. Although they have got my son is in a different profession, but since he has chosen this profession, he'll do extremely well. Basically, this is it's a simple get-together. Get-together. Yeah. Just we are... He won't let me speak. It is marriage happened last year, but now we are doing this. We are just announcing get-together, it. It's like an announcement of their nuptial cord. And so that's about all. It's all drinks and friends and all. They're going to so come people and know about it and they are... And come and bless them. Yeah. All of you should bless them for success in life also and in acting, more in acting also. Passion for their because career. They are truly passionate about it. It is their career, acting. Yeah. Anybody who will tell him to go for the job, he will stop talking to him. Yeah, thank you. Guys, if you have any bites, lena hai, to up to you. बस वहीं पे बोलो एकदम सेंटर देखिए एकदम सामने नहीं खड़ा मत हो अभी तू आया था कि अरे ऊट मत रे पीछे तुमने हो गया यस यस भाई क्यों इतना आगे जा रहे हो यार मैं सेंटर सेंटर Well, Ritu is getting married to one of my closest friends. Ankur is like a son to me. And Ritu and Ankur have just recently done a small telefilm with me, which I think is going to go on YouTube very soon. And I'm so happy because Ritu is a lovely person. Ankur is, of course, a wonderful person. And I'm very, very happy. I mean, finally, they're doing it here in Mumbai. And I've just shot with them a couple of weeks ago. And I'm, matlab, naye couple ko aur main kya kahunga? All the best and all the happiness or welcome to marriage or... Marriage is not as easy as it is, but it's fun. How's the bonding with them, both of them? अरे बहुत प्यारे लोग हैं मतलब मैंने ऋतु को मैं बस 6-7 महीने से ही जानता हूँ लेकिन अंकुर को तो मैं काफ़ी टाइम से जानता हूँ और they make a lovely couple, they make a wonderful couple and I wish them all the best and I think they made for each other. So marriage is the made in heaven, I think this is one of them. Yeah. Okay.
Also, you are लेफ्ट राइट तो बोल दे यार डन डन सॉरी कैन आई प्लीज कीप दिस विद यू नो कीप दिस विद यू मैं अगर भूल गया तो मैं ना थोड़ा सा सबको एक्सप्लेन व्हाट आई से विजुअल आ गया ना नहीं नहीं थैंक यू अरे अरे जाओ यार देखिए सर थैंक यू सर ए भाई साइड में ए राजा लो क्या सबके कैमरे के बीच में आ जाओ भाई फोटो होने दो पहले चलो मैम आ जाइए ऊपर ऊपर आ जाओ मैम पीछे आ जाओ अंदर भाई हाँ जी यहीं पे घूम जाओ इधर और थोड़ा पीछे आना और पूरा वाइड मिलेगा यार उस कैमरा सेंटर सेंटर अरे कैमरा हटा लुक इन दिस कैमरा मैम चलो बाइक करें हाँ अभी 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 पीछे चले जाओ ट्राइपॉड ले रुकना फोटो तो होने देना हम लोग कौन हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं और बहुत खुश हैं इन दोनों के लिए लवली टू सी देयर पिक्चर और ऑफ कोर्स हमारा पीएल बेला का रीयूनियन भी हो गया इस बहाने तो हैप्पी टू सी एवरीवन और ऑफ कोर्स हम उन्हें बहुत बहुत बेस्ट विशेस देते हैं हाँ मतलब मेरी बीवी की शादी है शो में बीवी तो आना ही पड़ता है ना बीवी की शादी में आई थिंक पहला होगा जो बीवी की शादी में इतना खुश हो रहा है बहुत दिनों से एक्साइटमेंट थी और ग्रुप्स पे बहुत हल्ला हो रहा था हमारे बी अलवेला के ग्रुप पे और हम लोग बहुत खुश है कपल के लिए और आज खूब सारी ब्लेसिंग और खूब सारे विशेज जो है उनके लिए लेकर आए हैं साथ में और इन्जॉय करने आए हैं आज के दिन के लिए क्या तैयारियां की थी आप लोगों ने अगर कुछ बताया लुक के बारे में और तैयारियों के बारे में आई थिंक जितना कि मेरी रितु से बात हुई थी आज बहुत धमाल होने वाला है अंदर मतलब वो कह रही थी कि ये तो बिल्कुल दिल्ली वाली शादी होने वाली है तो आई थिंक लुकिंग फॉरवर्ड आई थिंक खूब नाच गाना होगा खूब मौज मस्ती होगी और हम पियाल वेला के पुराने दिन भी याद करेंगे हम तो बिल्कुल वैसे ही इन्जॉय करने वाले हैं जैसे हम पहले करते थे नो फॉर्मेलिटीज हम लोग भी दो दिन बाद नहा के आए कपड़े अच्छे पहन लिए प्रेस करके बेड से उठ गए अंकुर को बेस्ट ऑफ लक मुश्किल काम है तो शादी मेरा कमबैक तो होने वाला है जल्दी मैं ज़्यादा कुछ बता नहीं सकती बट आप जल्दी मुझे एक शो पर देखेंगे अभी फ़िलहाल तो न्यू ईयर एंजॉय करेंगे नया साल आने वाला है और उसके बाद ऑडिशंस और अच्छे शोज़ के लिए जो है लुक फिगर आउट क्या करना है मैं भी बोलूँ कोई देख रहा हो तो दे दो काम भाई क्या, क्या, क्या बोलूं नहीं नहीं आएगा शो आएगा तो बताएंगे थैंक यू सो मच थैंक यू एक बाइट करनी एंड कम लुकते भाई ठीक है ना या ओके ग्रेट सेंड मी
हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं एंड स्पेशली बिकॉज रितु शी इज़ गेटिंग मैरिड और उसका रिसेप्शन है सो एक्साइटमेंट भी है और अभी तो कितना जल्दी हम लोग अंदर जाए और उसको जाके कॉन्ग्रेट्स करें. रितु ने बहुत बहुत दिन पहले ही हम लोगों से कह दिया था कि जो जहाँ शूट कर रहा है वो एडजस्टमेंट लेकर के आज के दिन यहाँ पर डेफिनेटली आएगा. तो एक महीना आई थिंक अराउंड वन मंथ बैक शी हैड सेड यू नो कि यू हैव टू कीप द डेट रिजर्व एंड मैंने तो एडजस्टमेंट ले लिया अपने शो से और मैं पहुँच गई यहाँ पर. मैंने एक महीने पहले तो नोटिस मिल गया था तो आप देख सकते हैं नाइस क्लोथ्स नाइस ज्वेलरी मैचिंग पर्स सेम एवरीथिंग. ब्लेसिंग्स तो यार वो हमेशा खुश रहे बिकॉज उनके जो हस्बैंड हैं उनको मैंने राखी बांध दी है तो नाउ तो एक फैमिली रिलेशन हो गया है विच इज़ माई गुड फ्रेंड और अब तो मेरी ननंद भी हो गई है वो तो ऑब्वियसली आई एम हैप्पी. I have shot with Ritu and even with Ankur years back. So lots of love and lots of blessings to both the children. Thank you. तैयारियां तो दुला दुलन करेंगे हम तो खाली उनको बेस्ट विशेस देने आए हैं बिकॉज रितु अंकुर दे मेक अ वंडरफुल पेयर एंड आई विश देम हैप्पी हेल्दी एंड लाइफ फुल ऑफ जॉय एंड हैप्पीनेस. मैंने रितु के साथ काम किया है पीएल बिला में सो बहुत ही अच्छी लड़की है एंड शी इज़ वेरी सॉफ्ट स्पोकन वेरी नाइस वेरी हम्बल एंड बहुत इज्जत देने वाली लड़की है तो आई एम रियली फॉन्ड ऑफ हर एंड आई विश बोथ ऑफ देम बहुत सारी खुशियाँ हैप्पीनेस एंड लॉट ऑफ लव. थैंक यू सो मच. थैंक्स. ऑनेस्टली बताऊँ कि हम लोगों ने कोर्ट मैरिज की थी सो वो ब्राइड वाली फीलिंग थी शादी वाली फीलिंग वो तो आज ही आ रही है और मैं रेडी भी ब्राइड की तरह ही हुई हूँ सो फीलिंग सो गुड एंड थोड़ा सा इमोशनल भी एंड काफ़ी एक्साइटेड हैं हम एंड आप लोगों की ब्लेसिंग्स चाहिए हमें इसके बिना तो हमारी लाइफ का आगे का जर्नी थोड़ा सा भी हो सकता है.
नहीं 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 हमारा किसी वजह से वीक नहीं होगा, वी आर वेरी स्ट्रॉन्ग एंड आवर बॉन्ड इज वेरी स्ट्रॉन्ग. जी बस आप लोगों की ब्लेसिंग्स चाहिए. थैंक यू सो मच. थैंक्स थैंक्स फॉर या मैं ये कह सकती हूँ कि हाँ बड़े सेलिब्रेशंस हुए हैं लाइफ में, अचीवमेंट्स हुए हैं, लेकिन ये जो फीलिंग है वो अलग ही है. आई कांट इवन एक्सप्लेन. मतलब आपके सारे फ्रेंड्स फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड आते हैं फॉर दिस स्पेशल ओकेजन. सो मच लव केयर. और अभी जो आए नरेश जी भी आए, दिलीप जी भी आए एंड राज सर आए. आई एम वी आर सो ब्लेस्ड कि सब लोग आए हैं हमें विश करने के लिए. इवन रामशंकर जी आए हैं, मेरे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है. उनका डेब्यू एल्बम मैंने किया था, मतलब मेरा डेब्यू एल्बम, उनका तो एल्बम था, मेरा डेब्यू था. तो काफ़ी खुशी हो रही है उन सबके आने से. My mom is actually into writing. She has written 2 films for Hangama also. तो और उनका event management से तो शुरू से ही नाता रहा है. तो she's always worried कि ये ठीक है ये नहीं है, वो है कि नहीं है. तो in all हमारे लिए वो भी एक boost रहा है कि mom यहीं थी. She came a bit early, not a bit early, quite early. यही देखने के लिए कि सारी arrangements ठीक है कि नहीं. हमारे दोनों के parents पहले पहुँच गए थे. हम 2-2.5 घंटे late पहुँचे, लेकिन वो पहले पहुँच गए थे. Right? इसीलिए तो वो parents हैं. तैयारियाँ तो ऑनेस्टली कहूँ कोर्ट मैरिज की थी. इट्स अ वेरी सिंपल वे टू गेट मैरिड. सो तैयारी तो सारी इस फंक्शन की हो रही थी 14 दिसंबर की, जो हमें अपने फ्रेंड्स को, अपने लव वंस को एक बड़ा सेलिब्रेशन सोचा था करेंगे और ब्लास्ट पार्टी करेंगे. सो अभी पार्टी इज गोइंग ऑन. पार्टी अभी बाकी है. अभी तो पार्टी शुरू हुई है. कितना नॉस्टैल्जिक फील होता है जब आपने पहली बार एक दूसरे को मिले थे और आज जो है दोनों आप दोनों शादी के बंधन में बन गए. इस जर्नी के बारे में अगर थोड़ा भी बताना चाहें. कभी सोचा नहीं था होगी, फ्रैंकली स्पीकिंग कभी नहीं सोचा था. इतने अच्छे दोस्त थे. हाँ दोस्त बहुत अच्छे थे शुरू से, बट कभी ऐसा नहीं लगा था कि वील टाई द नॉट. बट पता है वो कहते हैं ना, जो होना है वो होना है. बट दैट इज वो कह रहे हैं ना, अच्छा ही हुआ है जो हुआ. Thanks. Thank you. Shoot. तैयारी टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं बहुत जल्दी भाग भाग के आई हूँ. आई वॉज शूटिंग फॉर समथिंग एल्स और मेरा मन तो था कि मैं पहले से आऊँ, बट आई एम रनिंग एट द लास्ट मोमेंट. बट ऑनेस्टली आई एम वेरी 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 हैप्पी फॉर देम एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू मीट देम. अभी तक तो मैं मिली भी नहीं हूँ. आई वांट टू मीट देम एज सून एज पॉसिबल. सो ऋतु के साथ इट हैज़ ऑलवेज बीन अ वेरी हिट एंड मिस. हम लोग जब पी आर बेला में साथ में थे तो हमेशा ऐसा होता था कि उसका ट्रैक ख़त्म होने आया और मेरा शुरू हुआ है, और मेरा ख़त्म होने आया और उसका शुरू हुआ है. सो इट्स ऑलवेज बीन अ हिट एंड मिस. बट वी हैड अ फ्यू सीन्स टुगेदर जिसमें मैं, अंकित, ऋतु सब लोग साथ में हैं एंड वी हैड अ ब्लास्ट. शी इज एन अमेजिंग पर्सन, अ वेरी गुड एक्टर. थैंक यू थैंक यू. अरे बस अपने ब्लेसिंग्स देना चाहेंगे एंड विश देम अ वेरी हैप्पी मैरिड लाइफ. लेट्स होप दे गोल्डन ईयर मनाएं. बेसिकली मेरी मेमोरीज निशी के साथ हैं, अंकुर्स मदर. अंकुर्स मदर एंड आई आर वेरी गुड फ्रेंड्स. तो एक्चुअली ऑल माय मेमोरीज आर मोर विथ निशी एंड आई जस्ट नो अंकुर जस्ट हाउ आई वुड नो अ फ्रेंड्स सन. सो दैट्स ऑल एंड आई जस्ट वुड विश देम अ वेरी हैप्पी मैरिज.
ओके हाय दिस इज नीलू कोहली विशिंग यू ऑल अ वेरी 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 हैप्पी न्यू ईयर. नमस्कार, मैं हूं गायक संगीतकार राम शंकर और आज मैं यहां पर आया हूं मेरे बहुत ही लाडले बहुत ही प्यारे अंकुर मल्होत्रा और ऋतु चौहान की शादी के रिसेप्शन में आया हूं मैं उन्हें मुबारकबाद देने उन्हें शुभकामनाएं देने. ईश्वर से यही प्रार्थना है कि ये नव दंपत्ति नए साल में खूब काम करे खूब आगे बढ़े खूब तरक्की करे. मैं दुआओं के रूप में सिर्फ अपने गाने के दो बोल सुनाना चाहूँगा. यारों सब दुआ करो मिल के फरियाद करो दिल जो चला गया है उसे आबाद करो. यारो तुम मेरा साथ दो जरा. तो इनको बहुत बहुत मुबारकबाद अंकुर एंड ऋतु. थैंक यू. नमस्कार, मैं हूं गायक संगीतकार राम शंकर और मैं सभी दर्शकों को सभी लोगों को नए साल की नव वर्ष की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं. विश यू हैप्पी न्यू ईयर 2019. थैंक यू. आइए ढेर सारी शुभकामनाएं. हम लोगों ने साथ में काम किया था ऋतु और मैंने. राजश्री का सीरियल था पीएल बेला और बहुत ही अच्छी लड़की है ऋतु. एंड इवन अंकर इज अ वेरी गुड बॉय एंड वेरी हैप्पी फॉर देम एंड गॉड ब्लेस देम एंड विश देम अ ग्रेट लाइफ ग्रेट मैरिड लाइफ अहेड. और भगवान से ही प्रार्थना है कि वो खुश रहें और काम भी करते रहें. ऋतु, अगर तुम ये वीडियो देख रही हो तो अपना काम नहीं छोड़ना, काम करते रहना, क्योंकि काम करने से ही इंसान के अंदर एक ख्वाहिशें तमन्नाएँ एक जीने की आरजू बढ़ती है. और बहुत अच्छा लड़का है अंकुर एंड मे गॉड गॉड ब्लेस बोथ ऑफ देम. थैंक यू. थैंक यू. हाय, दिस इज अविनाश वधावन. आप सबको नव वर्ष. हाय, दिस इज अविनाश वधावन. आप सबको नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई. अभी देखो, अभी पहले तो मुझे वज़न कम करना है. मैं पिछले 6 महीने में शायद 4-5 किलो बढ़ गया है मेरा. और अभी हम लोग एक मैं और मेरी वाइफ हम लोग एक हॉलीडे से आए हैं और हॉलीडे में खूब आपको तो मालूम ही है तो लगता है 2 किलो वज़न तो भी सीधा बढ़ गया है एक हफ्ते के अंदर. तो ये तो मेरा पर्सनल बात हो गई. उसके अलावा एक नया अच्छा सा कुछ काम की तरफ ध्यान दूंगा अभी क्योंकि घर में कुछ काम वाम चल रहा था इन दोनों, तो मैं उसमें बिज़ी हो गया था. सो आई होप न्यू ईयर कम्स एज अ it proves it gets prosperity for me and my family. thank you. thank you. मैं ये कहूँगा रिंकू मल्होत्रा और ऋतु चौहान जी को. हो चांदनी जब तक रा देता है हर कोई सा तुम अगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ. जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा वो हम नवा. आँखों में खुशी लबों पे हंसी गम का कहीं नाम न हो आपके जीवन में इतनी खुशियाँ हो कि उन खुशियों की कभी शाम न हो. भाभी जी घर पे है कि कमिश्नर ऑफ रेशमपाल सिंह की तरफ से दोनों दुल्हा दुल्हन को यानी कि अंकुर और ऋतु को मेरी तरफ से बहुत बहुत शादी की शुभकामनाएं. दूधो नाओ फूतो फलो. थैंक यू. भाई आने वाले नए वर्ष की आप सब लोगों को किशोर भानुशाली भाभी जी घर पे है कि कमिश्नर ऑफ पुलिस रेशमपाल की तरफ से बहुत बहुत शुभकामना. आपका नया साल मंगलमय हो खुशियों से भरा हो सुख शांति और समृद्धि हो यही मेरी आपसे दुआएं हैं. थैंक यू. बाय. थैंक यू.
जी एब्सोल्युटली, बहुत ही प्यारा कपल है. एंड मी रितु, हमने अभी जस्ट एक शो किया, एक साल डेढ़ साल से हम लोग दोनों साथ में काम कर रहे हैं. आई नो देम रियली वेल, काफ़ी टाइम साथ में स्पेंड किया, बहुत मज़े किए. एंड आई एम रियली एक्साइटेड दैट दीज गाइज आर टुगेदर. And I'm really hoping for a really happy married life to both of them, and all my best wishes are there. Thank you. Kafi sari, like maybe a Diwali parties or maybe the parties, a card parties. Inke ghar pe humne pehle hi bahut baar card parties kiye, so yeah, a lot of memories, a lot of fun memories. And I'm very sure bahut jaldi aur parties hone wali hain. Really looking forward to them. Basically, yeah, I was in Navi Mumbai, so I was not very sure. Meko bhi just Ritu a call and she's like, I don't know anything, sab chhod chhad ke tumhe yahan pe aana hai. So yeah, I have just come here and I'm like just for there for these guys. Thank you. दुआ के रूप में मेरे एक गाने का मुखड़ा सुनाना चाहूंगा, जो मेरा सुपर हिट गाना है उसका मुखड़ा सुनाऊंगा. निशी जी बहुत अच्छे राइटर भी हैं, ये लोगों को कम लोगों को पता है. यारों सब दुआ करो, दिल जो चला गया है उसे आबाद करो. यारो तुम मेरा साथ दो जरा, तुझे देखा सांसे मुझे आती अब कम, धड़कने रुक गई कम, मैं रुमिट तुझ पर भूल गया, दिल गया रे गया सनम. तुझे देखा सांसे मुझे धड़कने रुक गई निकले न कम. थैंक यू वेरी मच. चलिए आइए सर. मैं अभी सब लोग आ जाए. डिवाइन ने पुरानी लाखों का हजारों ने एक ना कर तुम्हारा